بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی کا سلسلہ سنتے آ رہے ہیں. آج ہم بات کریں گے پڑوس کے آداب کے سلسلے میں، یعنی آدمی اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کن آداب کی پابندی کرے، پڑوسیوں کے ساتھ سلوک اور معاملہ کرتے ہوئے، کسی کے پڑوس میں رہتے بستے ہوئے کن آداب کی پابندی کیا کرے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کا سبق دیتی ہے کہ ایک اچھا پڑوسی بننا ایک اچھے مومن ہونے کی علامت ہے. عرب کے لوگ کہا کرتے ہیں اطلب الجار قبل الدار، کہتے ہیں گھر سے پہلے پڑوسی دیکھا کرو. یعنی آپ گھر اچھا دیکھیں، اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ کا پڑوسی بہت اچھا ملنا چاہیے آپ کو. اسی لیے اسلامی شریعت یہ طریقہ بتاتی ہے کہ دیکھو، اچھے پڑوسی تلاش کرنے سے کے ساتھ ساتھ تمہاری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ تم خود ایک اچھے پڑوسی بنو. ہم میں سے ہر آدمی اچھا پڑوسی چاہتا ہے، لیکن اسلام کہتا ہے تم اپنے پڑوسیوں کے لیے اچھے پڑوسی بن کر دکھاؤ، یہ اصل میں کمال ہے. اسی لیے ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اسلامی شریعت نے پڑوس سے متعلق جو آداب ہم اور آپ کو سکھلائے بتلائے ہیں، ان آداب کی ہم اور آپ پابندی کریں. کیا آداب ہیں جو اسلامی شریعت نے پڑوس سے متعلق ہم اور آپ کو سکھلائے بتلائے ہیں؟ ان میں سے سب سے پہلا ادب ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ اپنے پڑوسیوں کی عزت کرے، ان کا احترام کرے، ان کا خیال رکھے. آپ کا پڑوسی کوئی جاہل ہو سکتا ہے، ان پڑھ قسم کا آدمی ہو سکتا ہے. آپ کا پڑوسی ذرا کم حیثیت آدمی ہو سکتا ہے. آپ کا پڑوسی کسی بھی اعتبار سے آپ سے کمتر ہو سکتا ہے. انسانی طبیعت ہے کہ اپنے سے بہتر لوگوں کی عزت کرنے کے لیے وہ آمادہ ہوتا ہے، لیکن کسی بھی حیثیت سے اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھتا ہے تو وہ عزت اور احترام کا جذبہ نہیں پیدا کر پاتا. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے پڑوسی پڑوسی ہے، وہ اعلی یا ادنا نہیں ہے، وہ برتر یا کمتر نہیں ہے، وہ آپ کا پڑوسی ہے اصل میں. اس لیے پڑوسی کو پڑوسی کی حیثیت سے عزت دینا سیکھو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کی تکریم کرے، ان کی عزت کرے. عزت کرنے کا مطلب یہ کہ ان کے ساتھ معاملے میں آپ اس کا احساس رکھیں اپنے اندر اور اسے محسوس کرنے دیں کہ آپ اس کو اہمیت دیتے ہیں، آپ کی نظر میں اس کی حیثیت ایک معزز اور محترم انسان کی ہے. اور جب یہ ہوگا تبھی آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر آمادہ ہوں گے. تو اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ اپنے پڑوسی کی عزت و توقیر کیجئے، یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے. حتیٰ کہ اگر آپ کے پڑوس میں کوئی غیر مسلم کافر بھی ہے اور اگر وہ آپ کا دشمن نہیں ہے، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کسی قسم کا غلط معاملہ نہیں کرتا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو، ان کے ساتھ بھی اچھے پڑوسی کی حیثیت سے رہو. اسلامی شریعت کا یہ معاملہ ہے، ہم اور آپ کو اس ادب کا خیال رکھنا چاہیے. دوسرا ادب یہ ہے، آپ جانتے ہیں کہ ہر آدمی کی اپنی زمین ہوتی ہے اور بازو والے کی اپنی زمین ہوتی ہے. ایسی صورت میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دیواریں لگی ہوتی ہیں تو آپ کی دیوار میں آپ کے پڑوسی کا بھی حق ہوتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی دو گھروں کے درمیان مسافت رکھی جاتی ہے تاکہ وہاں سے ہوا آ سکے، روشنی آ سکے. تو آدمی کو ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ اپنی عمارت اتنی آگے بڑھا لے جائے کہ پڑوسی کو ہوا نہ آئے، پڑوسی کو روشنی نہ آئے. ایسا کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے، ایسا کرنے سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے. اس لیے کہ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آدمی فلا یؤذی جارہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں سے جو آدمی اللہ پر اور آخرت کے دین پر ایمان رکھتا ہو فلا یؤذی جارہ، اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے،
अपने पड़ोसी को तकलीफ न दे, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। इस बात का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। तीसरा अदब जो इसी से मिला हुआ है वो ये कि हमें अपने पड़ोसी को किसी भी किस्म की तकलीफ रोजमर्रा के मुआमलात में देने से परहेज करना चाहिए। आपके घर में चीखो पुकार, आपके बच्चे खूब चिल्लाते हैं जिसकी वजह से पड़ोसी परेशान है, आपके घर में रेडियो बजता है, टीवी चलता है या टेप रिकॉर्डर बजता है, या आपके घर में मोबाइल बजता है, म्यूजिक लोग लगा देते हैं जिससे आपके पड़ोसी की नींद में खलल हो, उसको परेशानी हो, या आप अपने घर का कचरा सामान वगैरह ऐसे बाहर फेंकते हैं कि जिससे आदमी को परेशानी हो, पड़ोसी को तकलीफ हो। बहुत सारे लोग अपने जानवर बाहर ऐसे बांध लेते हैं कि पड़ोसी अपने घर तक जाने के लिए घबराता है कि जानवर कहीं लात ना मार दे। कई मर्तबा जानवर वही गंदगी करता है, वही जो है अपनी जरूरत पूरी कर लेता है। और ये सारी चीजें पड़ोसी को तकलीफ देने से परहेज करें। आपकी तरफ से आपके पड़ोसी को किसी भी किस्म की तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा के सामने फरमाया, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, कसम अल्लाह की वो मोमिन नहीं हो सकता, उसका ईमान पूरा नहीं हो सकता, वो मुकम्मल मोमिन नहीं हो सकता। सहाबा ने पूछा, मन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी किस आदमी की बात कर रहे हैं आप? अल्लाह के नबी ने फरमाया, मल्ला यमनु जारुहु बवाइका, ऐसा मुसलमान के जिसकी तकलीफ से उसका पड़ोसी महफूज ना रहे, ऐसा मुसलमान पूरा मुसलमान नहीं हो सकता। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह अदब सिखाया। तो एक अहम अदब यह है कि हम अपनी तरफ से किसी भी किस्म की तकलीफ अपने पड़ोसी को न दें। एक अदब इस्लामी शरीयत ने यह भी हम और आपको सिखाया कि पड़ोसी होने के एतबार से हम और आपको इसका भी ख्याल रखना चाहिए कि हम अपने पड़ोसी को नेकी का हुक्म दे, बुराई से रोकें। अगर वो गैर मुस्लिम है उसे तौहीद समझाइए, रिसालत समझाइए, इस्लाम समझाइए। अगर वो आदमी मुशरिक है, मुसलमान है लेकिन शिर्क में मुब्तला है, उसे तौहीद समझाने की कोशिश कीजिए। अगर वो आपका पड़ोसी है, उसके अंदर कोई खराबी है, ऐब है, गुनाह के काम में मुब्तला है, उसे अच्छे अंदाज में समझाने की कोशिश कीजिए। इसलिए कि पड़ोसी को पड़ोसी का खैर ख्वाह होना चाहिए, और इससे बड़ी खैर ख्वाही क्या हो सकती है कि उसे नेकी का हुक्म दिया जाए और बुराई से रोका जाए। इससे बड़ी खैर ख्वाही कोई नहीं हो सकती। इस्लामी शरीयत हम और आपको इस बात का हुक्म देती है। ये कदम इस्लामी शरीयत ने यह भी सिखलाया है कि आदमी को चाहिए कि अपने घर में जो भी पकवान पकता है, अच्छा पकवान जब पके तो अपने पड़ोसियों को उसमें शरीक करने की आदत डाले। नए जमाने में, नए माहौल में यह सुन्नत तकरीबन छूट गई है, लोग भूल गए इस सुन्नत को। आज पड़ोसियों का आपके घर से रिश्ता बस दीवार के ताल्लुक है। कभी ऐसा नहीं होता कि आप एक दूसरे के साथ इस किस्म की सुन्नतों को जिंदा करके रिश्ता जोड़े। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू दर गिफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु को यह अदब सिखलाया, कहा कि या अबू दर इदा तबख्त मरकतन फअक्थिर माहा वतआहद जीरानक। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि देखो आए अबू दर, अगर गोश्त का शोरबा बनता है, यानी अच्छा पकवान तुम्हारे घर में बन रहा है, तो तुम कम भी बना रहे हो तो एक काम करो, पानी थोड़ा सा ज्यादा कर लो तो शोरबा ज्यादा हो जाएगा। वताहत जीरानक, अब इस बड़े हुए शोरबे में अपने पड़ोसी का भी ख्याल रखा करो। सुभान अल्लाह, हमारे समाज में यह सुन्नत तकरीबन भुला दी गई है। हमारे घर में अच्छे से अच्छा पकता है लेकिन हमारे पड़ोसी इससे महरूम रहते हैं। हमें इस सुन्नत को जिंदा रखना चाहिए, जिंदा करना चाहिए कि अल्लाह के नबी ने कहा है जब भी तुम्हारे घर में शोरबा पके, अच्छा पकवान पके, अपने पड़ोसियों को खिलाने पिलाने की कोशिश करें। यह कदम इस्लामी शरीयत ने यह भी सिखलाया बतलाया है कि अगर आपके पड़ोस में गरीब है और वो भूखा प्यासा सो रहा है तो फिर यह आपके कामिल मोमिन होने की अलामत नहीं। आप अपने खाने में से थोड़ा सा अपने पड़ोसियों को खिला दिया करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह बात आई कि आपने फरमाया वह आदमी मोमिन नहीं, पूरा मोमिन नहीं है कि जिसका पड़ोसी भूखा सोए और वो खुद भर पेट पर खाकर सो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पड़ोसियों का ख्याल रखने का हुक्म दिया। तो एक तरफ तो ये अदब है कि अच्छा पके तो हर पड़ोसी को देने की कोशिश करो करीब के। अब कई पड़ोसी हैं तो ठीक है, आज दाएं तरफ के पड़ोसी को दे दीजिए, कल बाएं तरफ के पड़ोसी को दे दीजिए, आज तीसरे पड़ोसी को सामने वाले को दे दीजिए, लेकिन कोशिश कीजिए कि आपका अपने माहौल के साथ एक रिश्ता रहे। और दूसरा मसला जो हमने बताया अदब ये कि अगर वो
भूखा प्यासा है, जरूरतमंद है, तो फिर आपको अपने खाने में से चंद निवाले उसको देने चाहिए ताकि वो भूखा प्यासा ना रहे। अल्लाह ताला ने जो आपको दिया है उसमें से कुछ हिस्सा उसको भी मिल जाए, इस बात का ख्याल रखना चाहिए। एक अदब यह भी है कि पड़ोसियों की खुशी और गम में हमें शरीक होना चाहिए। अब खुशी और गम का मतलब यह कि उनके घर में कोई भी खुशी की शरई मुनासबत आती है, दीन से मुताबकत रखने वाला कोई भी खुशी का मौका होता है, उनके घर में वलादत हुई, उनके घर में शादी हुई, उनके घर में किसी भी मुनासबत से खुशी की कोई बात हुई, उनका बच्चा स्कूल में कामयाब हुआ, आप उस खुशी में शिरकत करें, मुबारकबाद दें, उनको जो है हिम्मत अफजाई करें। और अगर उनके घर में कोई मुसीबत तकलीफ परेशानी आई, किसी का इंतकाल हुआ, कोई बीमार हुआ, आप उनकी तकलीफ में शरीक होने की कोशिश करें। इस्लामी शरीयत हम और आपको ऐसा ही पड़ोसी देखना चाहती है, इस बात का भी हम और आप ख्याल रखें कि उनकी खुशी और उनके गम में शरीक हो। हां, ऐसा भी ना हो कि हम उनके अंदर दखल अंदाजी करने वाले बन जाए, मुसल्लत हो जाए, उनके सारे मामलात में जाके जो है दखील हो जाए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। लोग हमेशा इफरात और तफरीत का शिकार होते हैं, कुछ लोग इतने लाताल्लुक के पड़ोस में क्या हो रहा है उन्हें कुछ पता नहीं, और कुछ लोग चाहते हैं कि आप अपने घर में दाल चावल बनाएं तो भी उनसे पूछ कर बनाएं। नहीं, ये दोनों चीजें गलत हैं। आप इस बात का ख्याल रखिए कि उनको उनकी अपनी मर्जी से जीने दें, लेकिन उनकी खुशी और उनके गम में भी साथ देने की कोशिश करें। एक अदब और बड़ा ही अहम अदब है वो ये कि पड़ोसी होने की हैसियत से आपके पड़ोस के घर की बहुत सारी बहुत सारी खराबियां आपके इल्म में हो सकती हैं, उसकी पर्दादारी करें, यानी उस पे पर्दा डाल के रखें। आप पड़ोसी की हैसियत से आपको सारी चीजें नहीं तो कम से कम बहुत सारी चीजें पता है, उनका अपनी बीवी से झगड़ा हो गया, उनका अपने फलां से नाराजगी हो गई, उनके घर में यह हादिसा पेश आ गया, यह ऐब हुआ, फलां हुआ। आपकी यह जिम्मेदारी है कि आप पड़ोसी के अयूब को छुपाएं, लोगों के सामने बयान ना करें, लोग पूछें तो भी उनके ऐब जाहिर ना करें, उनके अयूब को छुपाने की कोशिश करें। चे जाए कि आप ऐसे बन जाएं कि आप उनके ऐब तलाश करने वाले बने, झांक कर देखें क्या हो रहा है, कान लगाकर सुने कि घर में क्या बात हो रही, यह तो बहुत ही ज्यादा बुरी बात। आप पड़ोस में हैं, खुद ब खुद आपको बहुत सारी चीजों का पता चल जाता है, उस पर पर्दा डालिए। अगर कोई ये करे तो बहुत बड़ी बात है और ये करना चाहिए। चे जाए कि कोई आदमी इतना बुरा हो जाए कि पड़ोसी की जासूसी करे, झांकता रहे, देखता रहे क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, और बिल्कुल हर हर बात पे नजर रखे। इस्लामी शरीयत हमको ऐसा पड़ोसी नहीं बनने का ऐसा पड़ोसी बनने का हुक्म नहीं देती है, हमको इससे बचने की तलकीन इस्लामी शरीयत किया करती है। और एक बड़ा ही अहम अदब यह भी है कि जब पड़ोस में आप रहेंगे ना तो लाख कोशिश के बावजूद कभी उनसे आपको तकलीफ हो जाएगी, कभी आपसे उनको तकलीफ हो जाएगी। इस्लामी शरीयत यह कहती है कि आपको फिर बर्दाश्त भी करना चाहिए, पड़ोसी की तकलीफ को बर्दाश्त भी करना चाहिए। इस्लामी शरीयत आपको यह सिखाती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत यह भी मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन किस्म के लोगों से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, और उनमें से आपने गिनाया, कहा कि एक आदमी ऐसा भी कि जिसका एक पड़ोसी है, वो पड़ोसी उसे तकलीफ दे रहा है लेकिन वो सफर सब्र करता है, यहां तक कि मौत उनको जुदा कर देती है या सफर करने की वजह से उसकी तकलीफ से वो बाज आ जाता है। तो पड़ोसी की तकलीफ पे सब्र करना जहां तक मुमकिन हो वहां तक इस्लामी शरीयत के नजर में ये भी अदब है। हाजिरीन गिरामी कद्र, पड़ोस से मुताल्लिक इस्लामी शरीयत के ये आदाब हैं जो इस्लाम ने हम और आपको सिखलाए बतलाए हैं। हमें याद रखना चाहिए कि पड़ोसी को तकलीफ ना हो। जैसा अच्छा पड़ोसी हम अपने लिए चाहते हैं, वैसे ही अच्छे पड़ोसी हम अपने पड़ोस के लिए बने। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को इन आदाब की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।